हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं स्कूटी बस असिस्टेंट से रिलेटेड आपके सारे डाउट क्लियर करने वाला हूं। आपके ज़िले में एग्ज़ाम कब होगा, या फिर रिजल्ट कब आएगा, या फिर काउंसलिंग कब होगा, या ज्वाइनिंग लेटर कब आएगा। स्कूटी बस से हर एक प्रकार की जानकारी, जैसे कि पंकज कुमार ने लिखा है कि कैमूर स्कूटी बस असिस्टेंट का एग्ज़ाम कब होगा सर। और दूसरा है कि ये देहाती ब्रदर सोनू राम भाई कोई नोटिस है। और ये सुरेश कुमार भगत जी, ये भी अभी यहाँ नहीं हो रहा है। और ये दूसरा, मैं प्लेलिस्ट पटना का काउंसलिंग कब होगा सर। और तीसरा ये अजीत ब्रदर, देखिए आईटी असिस्टेंट पटना का कब लिस्ट आ रहा है। और ये ज्वाइनिंग लेटर कब मिलेगी जॉन मुहा। इस सब का मैं जवाब आज देने वाला हूं। और ये हबीबा खातून सर, सिवान और गोपालगंज का फॉर्म कब तक आएगा प्लीज़। आपके सारे क्वेश्चन का जवाब दूंगा, हो सके तो इससे ज़्यादा भी जवाब दूंगा। आज आपका डाउट मैं सारा क्लियर करने वाला हूं इस वीडियो में। तो इससे पहले मैं आपको बस एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं करता हूँ आपके डाउट्स क्लियर। तो आपको कोई भी यानी और अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप मेरे वीडियो में कमेंट कर सकते हैं इस प्रॉब्लम के लिए। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में मैंने बस पटना ज़िला पे यानी किया है, ये प्रयोग किया है। आप किसी भी ज़िला पे कर सकते हैं। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अपने स्मार्टफोन या कंप्यूटर या लैपटॉप में क्रोम ओपन कर लें, और ये सर्च बॉक्स जो है इसमें आपको अपने ज़िला का नाम सर्च करना है, चाहे आपका जो भी ज़िला हो। मैं उदाहरण के तौर पे पटना ले रहा हूँ। जी हाँ, आपका जो भी ज़िला होगा उसके आगे .nic.in जैसा यहाँ शो कर रहा है, patna.nic.in सर्च कर लेना है। जी, जैसे ही साइट आपका खुलता है सबसे पहले आपको नीचे चेक कर लेना है, नीचे स्क्रॉल करते जाना है। जैसे देखिए यहाँ स्कूटी असिस्टेंट डाउनलोड एडमिट कार्ड दिया हुआ है। सबसे पहले तो आपको इसी तरह ज़िला के जैसे ही साइट खोलिएगा ऊपर में ही स्क्रॉल नीचे करते जाइएगा तो आपको यहाँ शो कर जाएगा व्हाट्स न्यू में जाना। इस पर आप क्लिक कीजिएगा। इसमें बहुत कुछ दिया होता है, जैसे स्कूटी असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट फ्रॉम 20 फरवरी 2019 इम्पोर्टेंट नोटिस दिया हुआ है। ये पटना के ज़िला में जितने भी थे आवेदक उसके लिए है। तो आपको यहाँ अगर नहीं मिलता है, आपके लिए जानकारी, अगर यहाँ नहीं मिलता, किसी भी ज़िला कहीं कहीं का यहाँ शो नहीं भी करता है, तो आपको ये 3 लाइन दिख रहा होगा, इसको टिप करना है। इसके बाद इधर मोर आया, ऐसे ही चाहेगा सब जिला में इसी तरह आएगा। आप किसी भी जिला को सर्च कीजिएगा तो इसी तरह आएगा। तो मोर को जैसे ही टिपिएगा यहाँ कुछ शो करेगा। ये ऑप्शन में आपको यहाँ लेना है, देख लीजिए नोटिस लिखा हुआ, इस नोटिस पे क्लिक करना है। और जैसे ही नोटिस पे क्लिक करेंगे आपको इसमें रिक्रूटमेंट जो है सब जिला में शो करेगा और नोटिस में ही रहेगा ये। तो आपको रिक्रूटमेंट ले लेना है। ओ सॉरी, यहाँ इवेंट्स पे आ गया, एक बार ट्राई ये लीजिए, रिक्रूटमेंट्स में हम मार दिए फिर से। तो आपको रिक्रूटमेंट्स यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही रिक्रूटमेंट्स खुलेगा, एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट या आईटी असिस्टेंट या कुछ भी रहेगा, आपका कोई भी किसी भी तरह का अप्लाई का आपको अगर रिपोर्ट लेना है तो वो आपको रिक्रूटमेंट से ही मिलेगा। और सब जिला में उसी तरह, जिस तरह भी आपको प्रोसेस बताए हैं इसी तरह होता है। तो अभी देखिए यहाँ 18 फरवरी 2019 को ये आया था रिपोर्ट एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के लिए, पटना वाला जो भी अभ्यर्थी हैं उनके लिए था। तो यहाँ से आप सारी जानकारी ले सकते हैं, और पूरा मतलब कि अभी से 1 महीना पहले क्या रिपोर्ट आया वो भी आप ले सकते हैं। जैसे यहाँ से आप ये लिस्ट एक्सेप्टेड एप्लीकेशन बाय द नेम, ये है, इससे भी आप ले सकते हैं जानकारी। और यहाँ देखिए ये 11 फरवरी को कुछ आया था, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ कम्युनिटी वाला पटना फॉर्मेट के लिए। तो इस तरह से आप पहले वाला जो अगर कुछ आया था यहाँ अचीव लिखा हुआ, इस पर क्लिक करेंगे तो आप पुराना जो होगा नोटिफिकेशन वो आपको शो करेगा। और सब डिस्ट्रिक्ट में इसी तरह होता है फ्रेंड्स। तो थोड़ी देर लग सकता है, तो देखते रहिए, आज पूरा डाउट ही क्लियर कर लेना है। जी ये देखिए, अब इसमें जो आपको आया होगा पुराना वाला सब भी आ जाएगा इसमें। ये देखिए अभी 18 जनवरी को 19 को ये आया है, 1 फरवरी तक था कुछ। इम्पोर्टेंट नोटिस है ये आईटी असिस्टेंट वाला के लिए। लिस्ट ऑफ पैनल री
ट्रेड एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट। जी हाँ, तो आपको यहीं से मिलेगा। जिस तरह मैंने अभी आपको बताया है, इसी तरह आप सारी जानकारी अपने डिस्ट्रिक्ट में ले सकते हैं कि आपका क्या होगा, कब कैसे क्या होगा, नहीं होगा। जी हाँ, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक अवश्य कर दे। और देखिए, जितना रिकमेंड आया हुआ है सब इसमें है, और नेक्स्ट पेज भी है, दूसरा नंबर पेज भी है, आप वहाँ भी जा सकते हैं। तो आज के वीडियो के जरिए मैं आपको इतना ही समझाना चाहता था कि आपके ज़िला में जो आपका एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट जॉब नोटिफिकेशन आया है या फिर नहीं आया है। अगर आया है तो उसके लिए कुछ नया नोटिफिकेशन है या नोटिस है तो वो आप कैसे जानेंगे, या फिर नहीं आया है तो वो आप कैसे चेक करेंगे। तो इसी तरह रिक्रूटमेंट में आना है और यहीं से आपको चेक करना है कि आपके ज़िला में क्या आया और क्या नहीं आया हुआ है। तो जी हाँ दोस्तों, चलते हैं। अब अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, फिर किसी ज़िला का एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट का अपडेट आएगा तो वो आप लोगों को वीडियो अवश्य शेयर करेंगे बना के। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ फटाफट कर लीजिए। धन्यवाद।